एक्चुअली दोस्तों ये वीडियो के अंदर आपको जो दिखाना चाहता हूँ, मैं ब्लूटूथ से कनेक्शन करके चला रहा हूँ, बट ये जो ऑडियो का आउटपुट, इसके अंदर दोनों आउटपुट का आउटपुट है। इसके अंदर देखिए, ये साइड एक ऑडियो आउटपुट का और ये साइड ऑडियो आउटपुट। तो ये साइड का ऑडियो बहुत फ्रेश, मतलब क्लियर ऑडियो आ रहा है, बच रहा है। और ये जो साइड है, ये साइड का जो लेफ्ट साइड है, इसका ऑडियो क्लियर नहीं है, जिस तरह आपको साउंड सुना के दिखाया। चलिए मैं कंफर्म करने के लिए आपको ये साइड का आवाज़ एक बार सुना के दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसका ऑडियो साउंड क्लियर है, बट ये साइड का ऑडियो देखिए, तो मतलब इस तरह क्लियरिटी नहीं है। आपको बताना चाहता हूँ, इसका मिडिल जो ब्लैक वाला पॉइंट है, ये एक साथ कनेक्शन है, तो कुछ भी साइड पर ये लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो दोस्तों ये साइड अलग है और ये साइड अलग है। चलिए आपको ये साइड और एक बार कंफर्म करके सुनाता हूँ। तो इसका मतलब ये साइड ओके है और ये साइड का प्रॉब्लम है। तो ये साइड पर चलिए मैं कनेक्शन करके ही रखा हूँ। और चलिए मैं सप्लाई को ऑफ कर दिया। ऑफ करने के बाद आपको दिखाना चाहता हूँ। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर सेट है। ये जो एम्पलीफायर मशीन है, इसका अंदर कितना ट्रांजिस्टर है, 1 2 3 4, ये 5 ट्रांजिस्टर है, ठीक है। और ये ट्रांजिस्टर के ऊपर कुछ भी नंबर लिखा नहीं है, तभी मैं आपको बता देता हूँ। 3055 का इसका ट्रांजिस्टर नंबर है। तो एक्चुअली इसका प्रॉब्लम क्या है, एक साइड साउंड ओके बज रहा है और एक साइड साउंड क्लियर नहीं है, बड़ करके साउंड आ रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो ये प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए अधिकतर जो प्रॉब्लम होता है कि इसका अंदर जो ये ट्रांजिस्टर दिखा जाता है, ये ट्रांजिस्टर का फॉल्ट अधिकतर होता है। तो नॉर्मल तरीक़ा से देखिए कि ये जो राइट साइड है और ये जो लेफ़्ट साइड है, ठीक है, देखिए ये साइड का अंदर यहाँ से जो अलग अलग वायर देखिए, ये जो आ रहा है, इसको डिवाइड कर दिया गया है। इसका मिडिल जो है ये ओनली नेगेटिव का, इसका 2 नेगेटिव का है, ठीक है। ये एक साइड का ऑडियो और ये एक साइड का ऑडियो, जो ये पीसीबी के अंदर भी डिवाइड आप देख सकते हो। जो ये जो बॉक्स आप देख रहे हो और 2 जो रेजिस्टेंस, ये जो सेक्शन है, ये अलग, ये साइड को ऑडियो आउटपुट देता है, मतलब ये सेक्शन ओके है। और ये जो सेक्शन है, ये सेक्शन, ये जो लेफ्ट साइड है, इसका अंदर इसको ऑडियो देता है। तो मतलब इसका अंदर कुछ फॉल्ट है, हो सकता है ये सेक्शन को एम्पलीफाई करने के लिए इसका अंदर 2 ट्रांजिस्टर यहाँ पर यूज़ हो रहा है। तो इसी तरह यहाँ पर ये 2 ट्रांजिस्टर यूज़ हो रहा है, तो मतलब ये साइड का कुछ फॉल्ट है। तो ये प्रॉब्लम को कैसे आइडेंटिफाई करें, तो अधिकतर जो ये ट्रांजिस्टर ही फॉल्ट हो जाता है। हो सकता है इसका अंदर भी कुछ फॉल्ट हो सकता है, बट ये ट्रांजिस्टर को फर्स्ट आपको कंफर्म करके चेक करना पड़ेगा। किस तरह चेक करना पड़ेगा, मीटर को आप डायोड मोड पर रख के और कॉन्टिन्यूटी मोड पर, कुछ भी मोड पर रख के आपको चेक करना पड़ेगा। चलिए मीटर को मैं कॉन्टिन्यूटी मोड पर सिलेक्ट किया, ठीक है। और आपको किस तरह चेक करना पड़ेगा, फर्स्ट ये जो ट्रांजिस्टर का अलग अलग वायर है, ये सब वायर को आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए मैं प्रैक्टिकली एक बार दिखता हूँ कि ये जो ट्रांजिस्टर का अलग अलग वायर है, जो बेस्ट कलेक्टर एमीटर का जो पॉइंट है, आपको इस तरह ओपन करना पड़ेगा। दोस्तों ये ओपन करने के लिए आप मोबाइल से एक बार पिक्चर खींच के रखिए, क्योंकि आसानी से लगाने के लिए ये जो वायर है, कौन पिन का साथ कौन पिन का कनेक्शन है, तो वो मोबाइल आप कैप्चर करके रखेगा तो आसानी से लगा सकते हो। अब भूल जाएगा तो ठीक है। तो मैं पहले से इसका मोबाइल कैप्चर करके ही रखा हूँ। तो चलिए ये एक वायर को ओपन किया और इसके बाद नीचे ये जो वायर है, ये वायर को भी ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। ये 2 वायर को ओपन कर दिया। चलिए हो सकता है आप तीनों वायर को पूरा ओपन कर दीजिए, ठीक है। ये तीनों वायर को ओपन कर दिया और उसके बाद ये जो वायर है, ये वायर को भी आप ओपन कर दीजिए। तो दोनों ट्रांजिस्टर का साथ आप फर्स्ट कंपेयर करके देखिए। कंपेयर करके देखने के बाद पता चल जाएगा कि ओरिजिनली ये ट्रांजिस्टर कौन सा ट्रांजिस्टर फॉल्ट है और ट्रांजिस्टर फॉल्ट है कि नहीं है, ये भी पता चल जाएगा। और यह पॉइंट पर एक बार टेस्ट करके देखना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर कितना रीडिंग आ रहा है, मीटर पर 643, इस तरह कुछ मीटर पर रीडिंग आ रहा है। और यहाँ पर टच करके देखने के बाद यहाँ पर
639 इस तरह कुछ रीडिंग आ रहा है। तो चलिए इसी तरह ये ट्रांजिस्टर भी सेम रीडिंग आना चाहिए। यहाँ पर टच करने के बाद यहाँ पर देखिए 63641 ये कुछ रीडिंग आ रहा है, और यहाँ पर भी 637 कुछ भी रीडिंग, कुछ इस तरह कुछ रीडिंग आ रहा है। ठीक है, तो चलिए मीटर कॉर्ड को घुमा के आपको इस तरह के बाद देखना पड़ेगा कि ये जो रीडिंग है ये ब्लैक कॉर्ड को नीचे रखने के बाद, और इसका साथ जो कनेक्शन देखिए कुछ भी कनेक्शन यहाँ पर नहीं है, और यहाँ पर भी कुछ भी कनेक्शन नहीं है। ठीक है, और चलिए ये जो पॉइंट है इसका साथ आपको चेक करके देखना पड़ेगा, इसका साथ भी कुछ भी कनेक्शन नहीं है, और इसका साथ भी कुछ भी कनेक्शन नहीं है। तो मतलब ये ट्रांजिस्टर ओके हो सकता है। तो चलिए आपको अच्छा करके और कंफर्म करके चेक करने के लिए ये जो बॉडी है, ये बॉडी का साथ आपको ये टच करना पड़ेगा। टच करने के बाद यहाँ पर एक बार चेक करके देखना पड़ेगा कि कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, और यहाँ पर कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, और यहाँ पर कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है, और यहाँ पर भी कुछ भी रीडिंग नहीं आ रहा है। तो अभी मीटर कॉर्ड को घुमा के आपको ये जो बॉडी है, बॉडी का साथ चेक करके एक बार देखना पड़ेगा कि ये जो पॉइंट है इसका अंदर कुछ भी रीडिंग नहीं है, और इसका साथ भी कुछ भी रीडिंग नहीं है, और ये जो ट्रांजिस्टर है इसका साथ कुछ भी रीडिंग नहीं है, और इसका साथ भी कुछ भी रीडिंग नहीं है। फाइनली दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, अभी तक ये जो ट्रांजिस्टर को आपको मेजर करके दिखाया जितना टाइम लेके, क्योंकि बहुत टाइम लेके आपको देखा है कि दोनों ट्रांजिस्टर का अंदर कुछ भी प्रॉब्लम पता नहीं चला, कि दोनों ट्रांजिस्टर का रीडिंग सेम मिल रहा है, मतलब दोनों ट्रांजिस्टर ओके ये लग रहा है। और उसका बाद मैं ठीक एक दिन का बाद आज दोस्तों ये वीडियो बनाने के लिए आपका सामने मैं आया हूँ, और आपको देखूँगा कि ये पीसीबी का अदर्स जो पार्ट्स रहता है, जो ट्रांजिस्टर रेजिस्टेंस सब कुछ मैं चेक करके अच्छा करके देखा, कुछ भी प्रॉब्लम पता नहीं चला। और उसका बाद इसी तरह प्रॉब्लम जब आ जाएगा कुछ भी न्यू टेक्नीशियन का पास, वो सेट को छोड़ देता है। तो दोस्तों इसी तरह ये जो एम्पलीफायर मशीन है ये बहुत दूर से मेरे पास लेकर आए, इसको छोड़ दिया। आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये जो एम्पलीफायर है इसका प्रॉब्लम एक्चुअली ट्रांजिस्टर का ही है, क्योंकि मैं पूरा 3-4 घंटा इसी तरह प्रॉब्लम रख के मैं छोड़ दिया। छोड़ देने के बाद ट्रांजिस्टर का जो वीक प्रॉब्लम था वो पूरा चला गया। तो वीक प्रॉब्लम जो है, वीक प्रॉब्लम का बजाय ट्रांजिस्टर जब पूरा तरह से काम करने के बंद कर दिया तो ट्रांजिस्टर का फॉल्ट वो पता चल गया। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों फाइनली देखिए ये जो ट्रांजिस्टर है इसका ये जो 2 नंबर ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर को मैं निकाला। दोस्तों निकालने के बाद आपको दिखाना चाहता हूँ, ये इसका पुराना वाला ट्रांजिस्टर है जिसके ऊपर नंबर लिखा नहीं है, और मेरा पास ये न्यू एक ट्रांजिस्टर है। ठीक है, तो ये ट्रांजिस्टर ख़राब निकला, तो आपका एक बार अच्छा करके चेक करके दिखाऊँगा। और ये जो ट्रांजिस्टर का नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं एक स्टिकर लगाया, ये 2N3055 का ट्रांजिस्टर है। ठीक है, 3055। ठीक है, तो ये ट्रांजिस्टर का बेस कलेक्टर एमिटर के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। मेरे न्यू टेक्नीशियन होगा तो ये पिन दोस्तों बेस का मैं ये लिख के रखा हूँ, और ये पिन एमिटर का, और दोस्तों ये जो बॉडी है ये बॉडी कलेक्टर। ठीक है, पूरा ये बॉडी कलेक्टर का। तो दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर है इसका अंदर ये सेमी पिन है, और जो आपको बताना चाहता हूँ कि ये ट्रांजिस्टर का ये जो होल है, ये जो गैप, यहाँ से ये जो ट्रांजिस्टर दोनों पिन का जो मिडिल होता है इसका जो लेंथ होता है, इसी से इसका नीचे लेंथ थोड़ा लंबा है। ठीक है, और ये ऊपर वाला लेंथ थोड़ा कम है। इसी का हिसाब से दोस्तों इधर साइड बेस और ये साइड का इमीटर और बॉडी कलेक्टर है, बट इधर साइड घुमाएगा तो ये उल्टा हो जाएगा। तो चलिए उल्टा होने का बाद आप देख सकते हो बेस इधर हो जाएगा, कलेक्टर इधर, इमीटर इधर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका डिफरेंट आपको दिखाना चाहता हूँ मीटर के अंदर कि ये ट्रांजिस्टर अभी शॉर्ट नहीं है, बट दोस्तों ये ओपन हो गया, इसी तरह इसका फॉल्ट है। तो आप मीटर पर ध्यान दीजिए कि मैं मीटर को क्वांटिटी मोड पर देखिए मैं सिलेक्ट किया, ये बाजर बाज रहा है। और न्यू ट्रांजिस्टर का देखिए ये जो बॉडी, ये जो बेस पिन है, ये बेस पिन पर आप ये साइड चेक करेगा तो देखिए इसका कुछ क्वांटिटी आ रहा है, 657 इस तरह क्वांटिटी आ रहा है। और इसका बॉडी का साथ इसका क्वांटिटी देखिए, ये क्वांटिटी आ रहा है इसका बॉडी का साथ। और ये जो ट्रांजिस्टर है जो ख़राब हो गया, देखिए ये जो बेस पिन है इसका साथ जो एमिटर पिन है, एमिटर पिन का देखिए कुछ भी क्वांटिटी नहीं है, पूरा क्वांटिटी आउट हो गया। और बेस पिन का साथ इसका कलेक्टर पिन का भी कुछ भी कनेक्शन नहीं है। ठीक है,
तो आपको उल्टा करके भी एक बार दिखाना चाहता हूँ। देखिए कुछ भी कनेक्शन यहाँ पर नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया। तो चलिए ये ट्रांजिस्टर यहाँ पर मैं रिप्लेस करके आपको पूरा प्रॉपर साउंड एक बार दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो आप लास्ट तक वॉच करिए। तो दोस्तों चलिए फाइनली ये ट्रांजिस्टर आपका सामने में कनेक्शन करूँगा। कनेक्शन करने के बाद आपको साउंड दे के दिखाऊँगा कि इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं, ठीक है दोस्तों। बट दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ, आप इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में काम करना चाहता हो तो, और आपका सपोर्ट नहीं है तो आप ये जो वीडियो है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉलो कीजिए। इसका अंदर मैं एक टेलीग्राम ग्रुप लिंक देख के रखा हूँ, क्योंकि इसका अंदर बहुत टेक्नीशियन है, ठीक है। बहुत टेक्नीशियन है, आपका अपना प्रॉब्लम डिस्कस कर रहा है वो टेलीग्राम ग्रुप के अंदर। आप भी ज्वाइन हो सकते हो, सब कुछ बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम ग्रुप का अंदर ज्वाइन होने का पहले आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो दोस्तों टेलीग्राम जो ग्रुप लिंक है तो दोस्तों वो व्हाट्सअप ग्रुप जैसा, बट दोस्तों ये जो टेलीग्राम ग्रुप है इसका अंदर बहुत मेंबर एक साथ ज्वाइन हो सकता है, तो इसलिए मैं ये ग्रुप बनाया। और ये ग्रुप आपका रिक्वेस्ट से ही मैं बनाया, ठीक है। आप लोग का रिक्वेस्ट से ही ये ग्रुप बनाया। तो चलिए मैं साउंड देके आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों साउंड का बजाय कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा, इसलिए मैं साउंड को इस तरह म्यूट कर दिया, ठीक है। म्यूट करने के बाद आपको ये एडिट करके दिखाता हूँ। और चलिए मैं थोड़ा सा साउंड आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये पोजीशन बैलेंस थोड़ा डिसबैलेंस है, तो चलिए मैं बैलेंस कंट्रोल करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों फिर भी मैं साउंड को म्यूट कर दिया और वीडियो आपको प्रैक्टिकली जो देखा है ये आपको दिखाया, ठीक है। क्योंकि मैं ये वीडियो को एक बार यूट्यूब पर अपलोड करके फिर भी डिलीट करना पड़ा। तो दोस्तों दोबारा वीडियो को मैं एडिट करके अपलोड किया।